सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल योगा विदेश। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ, बदलते मौसम के साथ सर्दी जुकाम होते रहते हैं। तो उसके लिए आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक घरेलू नुस्खा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। आपको पानी, जीरा, अदरक और तुलसी के पत्ते ले लेने हैं। सबसे पहले 2 ग्लास वाटर ले लीजिए। उसके अंदर 1 चम्मच जीरा डाल दीजिए। उसके बाद आपको कद्दूकस कर 1 चम्मच अदरक उसके अंदर डालनी है। उसके बाद 10 से लेकर 15 पत्ते आपको तुलसी के डालने हैं। बाद में इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एक पैन के अंदर गरम कर दीजिए जब तक कि 2 ग्लास पानी उबल कर 1 ग्लास जितना ना हो जाए। फिर उसके बाद इसको घूट घूट कर पीजिए। 3 दिन के अंदर आपको आपके सर्दी जुकाम के अंदर आराम मिल जाएगा। तो थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में।